Haflong এ যে একটা ভাইরাল ইয়া বাইরিছে ইয়াতে সোশ্যাল মিডিয়াতে এটা কমপ্লিটলি কেউ জানে না আমরা পর্যন্ত জানি না আমার বয়স তো আজকে 64 ইয়ার্স হ্যাঁ আমি ছোট থেকে বড় হইছি এখান এই গ্রামে থেকে হ্যাঁ কিন্তু কে ভাইরাল করলো কে করলো কিছু বোঝা যাচ্ছে না এটা তো অ্যাকচুয়ালি মিডিয়াতে দেওয়াটা উচিত না কোনোদিনই ভালো না এটা এটা দুইটা কি কয় জাতির লোকে একটা নষ্ট করার কেউ হয়তো পলিসি করছে হ্যাঁ এটা তো ঠিকই না কেন আমিও তো দেখতেছি আমিও তো কিভাবে এইখানে জন্ম এইখানে আমার লেখাপড়া এইখানে আমার চাকরি এইখানে আমার পেনশন কি বলবো আজকে ওনাদের সঙ্গে মিটিং করে আমি তো দেখছি এটা তো একটা বাজে ধরনের রিউমার এই রিউমারটা বোথ সাইড বেঙ্গলি অ্যান্ড আদার্স সে ডিমাসা হোক সে পাহাড়ি হোক সে যাই হোক না কেন এটা তো আমাদের একটা নিজস্ব ইয়া ক্লোস্টারে ভাঙা লেগা চিন্তা করতেছে আর একটা নতুন কেউ যদি আয়সাও থাকে আমাদের বাড়িতে তাকে কি আমরা লাত মেরে ফেলাই দিই মনে কি এটা কোন দেশের নিয়ম হিউম্যান রাইটস যে কোনো মানুষ একজন তার সংস্থাপন দেওয়া আমাদের কর্তব্য আর যিনি এটা এরকম ভাইরাল করছে ওনার তো চিন্তা ভাবনা করা উচিত ছিল আমি রিকোয়েস্ট করছি উনি যাতে এরকমভাবে আর কোনো রকমের এই জাতীয় ভাই ইয়াতে সোশ্যাল মিডিয়াতে যাতে না দেওয়া হয় আমরা একসাথে আছি একভাবেই আছি আমাদের কোনো রকমের কোনো কিছু না সামান্য কিছু হয়তো উল্টো হইতে পারে মানুষের মধ্যে তো সবই তার সমান না হ্যাঁ হ্যাঁ হয়তো কোনো কিছু একটা হইতে পারে কিন্তু এটা নিয়ে এইভাবে সোশ্যাল মিডিয়াতে ভাইরাল করার তো কোনো মানেই হয় না দুটা সোসাইটি মিলে আমরা আসি কোনো রকমের তো আমাদের কোনো ইয়ে হইতেছে না আর চাইতেছি আমরা যাই ইন ফিউচার আরও কিছু ডেভেলপমেন্ট হোক আজ করিব 1937 সে মেরা পিতাজি ইয়া আয়ে হুয়ে আর মেরা জন্ম ভি লোয়ার হাফলং মে স্কুল কলেজ সব লোয়ার হাফলং মে হাম পড়া হ্যায় আর ইয়া সে লোয়ার হাফলং হাই স্কুল কা নৌকরি মিলনে কে বাদ মে লোয়ার হাফলং মে হাম খুদ যাকর বস্তি সে ডিমাসা লড়কা কো লে গা কে ইয়া মে পড়া হ্যায় আমারা বহুত স্টুডেন্ট অভি ভি হাফলং মে হ্যায় হামনে হাম তো কবি ভি ভেদভাব কা রাজনীতি মে বা ভেদভাব কা কোই বাত মে হাম কবি ভি নেই গিয়া হ্যায় অভি ডিমাসা ভাই লোকন ইয়া মে আয়া খালি ঘর মিলায় খালি জমিন মিলায় ওয়া মে বৈঠা হ্যায় আজ হাফলং লোয়ার হাফলং হোনে দিজে মাইবং হোনে দিজে শিলচর লঙ্কা যা মে ভি সব আদমি মিলকে একসাথে আচ্ছা সে বৈঠা হ্যায় হামলোক ভি আজ ডিসকাশন কা বাদ আর এইসা কোই চিজ হাম নেই দেখায় মারপিট ওগেরা কা বাদ তো হাম আজ তো নেই শুনা ইয়া পর লোয়ার হাফলং মে তো ইসিলিয়ে কোন কিয়া মিডিয়া মে দেতা হ্যায় মারপিট কিয়া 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 ও চিজ আপ আপ বিশ্বজিৎ ঝা আপ ইয়ে উইথড্র কিজিয়ে আর ইস তরহ কা ভেদভাব কা চিজ হাম লোক কা অন্দর মে কোশিশ ডালনে কা কোশিশ মত কিজিয়ে ক্যুকি সব আদমি আয়া হ্যায় সব আপনা ভাই ভাই কা মে বৈঠে গে হাম লোক অভি ভি ডিসকাস হো আমরা বহুত কুছ চিজ লেকে আর ইস ডিসকাশন মে হামলোক তো জিতনা আদমি করিব সব আদমি কো হাম হামলোক থোড়া থোড়া পহচানতা হ্যায় সবকো ও আপনাই আদমি হ্যায় তা মে ফির বিশ্বজিৎ শাহ কো রিকোয়েস্ট করতে হয় আপ এই চিজ উইথড্র কর দিজিয়ে ধন্যবাদ जो कुछ भी सोशल मीडिया में वायरल किया किसने किया उसको तो हम एक्चुअली नहीं पसंद नाम तो जाना उसका विशेष सहा है तो हम उनसे सबसे पहले रिक्वेस्ट करूँगा जो हम लोग का अंदर में जो इतना मिल मिलाप है जो डिमासा भाई लोग आया वो कितना तक जानता हम लोग के बारे में हम लोग जितना जानता क्योंकि हम लोग इधर का जन्म है हमारा बाबा भी इधर का है बचपन से हम लोग यहाँ का पूरा वातावरण को मालूम है वो लोग हम लोग का बेंगोली स्कूल में भी पढ़ा अभी इंग्लिश मीडियम हो गया तो इंग्लिश मीडियम में अभी जाता है मैक्सिमम जितना डिमासा भाई लोग है सब बेंगोली मीडियम का है बेंगोली कल्चर में ही चलता है ऐसे लगता है हमको हम तो बचपन से ऐसे ही देखा है लोग एक्चुअली वैसे ऐसा नहीं है कि जो कि मारपीट करा क्या क्या बोला ऐसे तो हमको भी सोच के मत सुन के बहुत ख़राब लगा ऐसा तो नहीं है हाँ अगर खाली लैंड है खाली जगह है और ये उन लोग आके बैठा था हम तो सोचे कि हमारा लिए जो अच्छा ही हुआ क्योंकि रेल जाने के बाद एक बैकवर्ड प्लेस हो गया ये जगह पूरा शमशान का जैसे हो गया हम लोग कैसे जिएगा दुकान में कौन किनेगा हम लोग का सामान हम लोग किसके पास में बेचेगा हम लोग के ऐसा मतलब एक तो दुख हो गया ऐसा हो गया और जितना क्वार्टर वाटर था इसमें एकदम क्या क्या मतलब क्या बोलेगा टूटा है क्या उठाए क्या कौन करता क्या नहीं करता हाँ मतलब इनोसेंट पीपल लोग इलीगल एक्टिविटीज़ है तो हम लोग डर लग गया था क्या हम लोग को क्या रहने सहेगा नहीं सहेगा लेकिन जब डिमासा भाई लोग आया तो ऐसा एक तो साहस हो गया तो हिम्मत हुआ क्या अभी तो कोई तो ये सब
एरिया में है, आदमी भर गया, मतलब हम उनको चीनेगा, जानेगा, उनके पास जाने से आगे में ऐसा नहीं होता। रात को 7 बज जाता, 6 बज जाता, कौन आ जाता क्वार्टर में, इधर टूटा, इधर विंडो टूटा, इधर दरवाजा टूटा, हम लोग डोर से, मतलब आदमी लोग क्या घूरेगा, अभी समाज में घूमने भी नहीं से ऐसा हो गया रहा। लेकिन निमासा भाई लोग आने के बाद अंडरस्टैंडिंग बहुत सुंदर है, उन लोग का जगह में खाली जगह मिला, घर बना रहा है, बैठेगा, अच्छा ही बात है, हम लोग को तो कोई इफेक्ट नहीं कर रहा। दूसरा बात हुई कि सबसे बड़ा अभी हम देख रहे हैं, जितना दुकानदार लोअर फ्लोर में है, आगे में जाने से ऐसा मच्छर मारने का वहाँ बैठा रहता रहा। अभी आने के बाद तो निमासा का हम लोग बहन लोग, जितना वो लोग औरत लोग है, बच्चा लोग है, उन लोग भी है, सब मिल के जैसे ना थोड़ा हम तो बोलेगा 25% होने से भी बिक्री तो बढ़ा डेवलपमेंट में, तो ऐसे तो अच्छा ही है सब, और हम लोग के लिए एक तो सुरक्षा भी हुई है। तो जो भी हो, जिसने किया वो हमारा ख्याल से लगता लोअर फ्लोर का आदमी है ना नहीं ऐसा भी लगता, क्योंकि ऐसा बोल दिया पटक से, किसको बोल के मीडिया को लिया कि क्यों हुआ ऐसा, हाँ जो भी कुछ भी हुआ अच्छा नहीं हुआ। और बाहर में हम सबको बोलता है, हमारा सिलचर में भाई लोग को भी, लमडिंग में भी, बदरपुर में जो हम लोग का आदमी है, और वहाँ हमारा डिमासा भाई लोग है, बहन लोग भी अच्छे से शांति से, हम लोग भी इधर में शांति से, ये सब सोशल मीडिया का बात सुन के आप लोग का दिल में दुख भी मत करो और कुछ चिंता में मत गिरो। सीधा सिलचर में भी है, लमडिंग में भी है, लंका में भी है, हाफलोंग में भी है, हम लोग सब, हम लोग का अंदर में कोई फिक्शन नहीं है, दोनों सोसाइटी हम लोग एक सोचता है लोअर फ्लोर में ना। तो प्रापसुरा जी भी है हम लोग के नज़दीक में, छोटा लोंगलैंग है, बेरालैंग है, आश्चर्य नहीं है, लोग बहुत पुराना है, लोग पूरा बोस्ती संबोधन उधर में सब, तो हम लोग करीब में, हम लोग कौन है कि हम लोग को डिस्टर्ब कर, नहीं करा। अभी इधर में हम लोग का साथ में आया, बैठा, हमारा घर में तो नहीं आया, इनका घर में भी नहीं आया, अभी हम लोग तो सब सामने, इनका घर में भी नहीं आया, अभी हमारा दोस्त संजय का इधर में है, फिर सुबील पाल है, जैसे इन लोग का घर में भी तो नहीं आया, अब कौन मार्केट का बात ही नहीं है इधर में, ऐसा तो सब ह्यूमर है जो हम बोलेगा मार्केट का, अगर निकल जाओ हम निकल, ऐसा बात नहीं होता। जिसको बोला, अगर इसको बोला वो सामने में आओ, आए क्या बैठ के बातचीत करो, मीटिंग करो, मीटिंग में आओ बोलो, तो ऐसा ऐसा बोलना ख्याल से ठीक नहीं है। हम लोग दोनों सोसाइटी बहुत सुंदर से है, हाँ जो अच्छा से बैठेगा, और खाली जगह हो वो तो हम भी घर बनाएगा, अभी हमारा डिमासा भाई भी बनाएगा, एक ही है बोल के। मोबाइल में जो विश्वजीत शाह से जो बोला है, लिखा है जो बात, ये एक्चुअली हम लोग लोअर हाफलोंग का जो बात लेके बोला है, ये हम लोगों का लिए अच्छा नहीं किया है, क्योंकि हम लोग के इधर में कुछ नहीं हो रहा है, इस समय पे हुआ ही नहीं को भी, और होगा भी नहीं, क्योंकि हम लोग आज से नहीं है, हम लोग बचपन से इधर में है, डिमासा बंगाली कभी भी झगड़ा होने वाला चीज़ को हम लोग नहीं मिला, हम लोग बार में भी कभी भी ये सब बात किया भी नहीं है, जो डिमासा बंगाली जो झगड़ा हुआ और झगड़ा होगा बोल के भी हम लोग का सोच विचार में नहीं है, मिल के बैठा है इधर में। हाँ थोड़ा बहुत कोई कोई तो बाहर का आदमी भी आके ऐसे थोड़ा बहुत देखता है, लेकिन देखने में तो हम लोग के साथ में से ये सब कुछ नहीं है, क्या देखेगा ये सब, क्या करेगा, मतलब कुछ मतलब ही नहीं इधर में। जो हम लोग को जो ऐसे में भी एक चीज़ बोल के जो 2-3 लाइन बोल के ऐसा कर दिया कि हम लोग का अंदर में मतलब क्या होगा, जो दंगा प्रसाद का टाइप हो जाएगा, ऐसे में भी करना तो ठीक नहीं है। कौन कौन दायित्व लेके वो ऐसा किया है, विश्वजीत को कौन बोला है, विश्वजीत को एक्चुअली विश्वजीत के शाह ना शाह, आप जैसे भी उसको यह करिए, जो डिलीट कर दीजिए, उसको उल्टा करिए, हम लोगों का इधर में शांति है, हम लोगों का डिमासा बंगाली में कुछ यो नहीं है, अच्छा से रहता है, वही बात बोल के यहाँ तो